हेलो फ्रेंड्स, हाय। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, मज़े से होंगे। तो यूट्यूब चैनल के हेलो किड्स केयर चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो आज की मेरी वीडियो है कि जब मौसम चेंज होता है तो बड़े हो या बच्चे हो, हर किसी को सर्दी जुकाम हो जाता है। तो आज हम इसी से रिलेटेड ये वीडियो लाए हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल और हेल्पफुल होने वाला है। तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। और मेरे चैनल पे आप लोग अगर नए बने हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए हम लोग अपने वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके छोटे बच्चे को सर्दी जुकाम लग जाए तो ये घरेलू उपाय अपनाएं। इससे कुछ ही घंटों में आपके बच्चे को आराम मिल जाएगा। फर्स्ट है लहसुन और अजवाइन। लहसुन और अजवाइन दोनों ऐसे मसाले हैं जो किसी भी रोग को ठीक करने का काम आता है। इसका उपयोग जुखाम और खांसी, सर्दी जैसे परेशानियों के लिए किया जाता है। आप लहसुन की कलियां लें और 1 चम्मच अजवाइन के साथ भून लें। तब तक भूनें जब तक कि दोनों की खुशबू बढ़ने न लगे। इसके बाद इसे एक पोटली या कपड़े के पाउच में बांधकर बच्चे के नज़दीक रख दें। अजवाइन और लहसुन की खुशबू को सूंघने से बच्चे का जो बंद नाक रहता है वो खुल जाता है और सर्दी में उसे राहत मिलती है। सेकंड है बच्चों को भाप देना या स्टीम देना। बच्चे को गर्म पानी की भाप देने से बहुत ही फ़ायदा मिलता है। इससे उनकी बंद नाक और गला खुल जाता है। साथ ही गले में जो बलगम होते हैं वो भी पिघल जाते हैं, उसको पिघलाने में हेल्प करता है। तो आप एक टब में गर्म पानी रखकर बच्चे को तौलिए से सिर से ढककर बच्चे को भाप दे सकते हैं। इससे बच्चों को सर्दी से राहत मिलेगी और वो आराम से सो पाएगा। थर्ड है सरसों के तेल से बच्चों का मसाज करना। छोटे बच्चे को सरसों के तेल से आराम मिलता है, खासकर जब खांसी यानी कफ होने लगे। तो आप सीने पर हल्का गर्म सरसों का तेल ले और उससे थोड़ा मल दें, मसाज कर दें। उससे मसाज करना फ़ायदेमंद होता है। आप चाहें तो सरसों के तेल में लहसुन मिलाकर गर्म कर लें और उस तेल को थोड़ा ठंडा कर लें और उसके बाद उस तेल से मसाज कर सकते हैं। तो उससे बच्चों को और भी ज़्यादा सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। फोर्थ है शहद यानी हनी। बच्चे की उम्र अगर 1 साल से ज़्यादा हो तो आप उसे शहद दे सकते हैं। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो खांसी, जुकाम और गले में दर्द होता है, खासकर ये उसमें लाभकारी होता है। हल्के गर्म पानी लें और उसमें शहद मिला करके बच्चे को पिलाएं, उससे बहुत फ़ायदा मिलता है। फिफ्थ है हल्दी वाला दूध। सर्दी लगने पर बच्चों को सादा दूध देने के बजाय आप हल्दी वाला दूध दे सकते हैं। इससे बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इसके अलावा बहती नाक, गले का दर्द और सर्दी लगने से होने वाले बदन दर्द से भी बच्चों को छुटकारा मिलता है। 6 है नमक के पानी से गरारा कराना। अगर आपका बच्चा 4 साल से बड़ा है तो आप उसे नमक के पानी से गरारा करा सकते हैं। तो उसके लिए आप 1 गिलास में हल्का गर्म पानी लें, उसमें आधा चम्मच नमक मिला लें। इस पानी को बच्चों को गरारा करने के लिए दें। ध्यान रहे कि बच्चा ये नमक वाले पानी को न पिए, सिर्फ गरारा ही करे। इससे भी सर्दी और जुकाम में बहुत ही राहत मिलती है। 7th है जायफल। सर्दी जुकाम में छोटे से बच्चे को जायफल का पेस्ट या सिरप बनाकर देना बहुत ही सर्दी जुकाम में फ़ायदेमंद होता है। तो आपको यह पेस्ट 6 मंथ से बड़े बच्चे को देना है, 0.5 ml देना है। और जब 6 मंथ से छोटे बच्चे रहते हैं तो वो कुछ खाता नहीं है, तो आप उस बच्चे को जो पेस्ट रहता है जायफल का, उसे आप उसके सीने या माथे पर उसका पेस्ट आप लगा सकते हैं। उससे आप बच्चे का सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। अगर आप बच्चे को जायफल देते हैं तो उससे सर्दी जुकाम बहुत जल्दी ही ठीक हो जाता है। हम ऐसे ही यूज़फुल और हेल्पफुल वीडियो लाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो आप लोगों को
तो मेरे वीडियो को आप लोग लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करना। अगर मेरे वीडियो पर आप नए बने हुए हैं तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। तो अपना ख्याल रखिए, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।